रात होते ही ये पहाड़ रोने लगता है। सदियों तक लोग इससे डरते रहे, लेकिन सच्चाई कुछ और ही निकली। अमेरिका के शहर फ्रेडरिक्सबर्ग से लगभग 18 मील दूर एक गुलाबी चट्टान है जिसे कहा जाता है एन्चेंटेड रॉक। ये चट्टान लगभग 425 फीट ऊंची है और करीब 640 एकड़ में फैली हुई है। और सबसे हैरान करने वाली बात, इसका ग्रेनाइट पत्थर लगभग 1 अरब साल से भी ज्यादा पुराना है। लेकिन ये पहाड़ अपनी एज की वजह से फेमस नहीं हुआ, बल्कि रात को आने वाली डरावनी आवाजों की वजह से हुआ। सदियों पहले यहाँ रहने वाली ट्राइब्स कहती थी कि रात में ये पहाड़ रोता है। लोगों को सच में अजीब आवाजें सुनाई देती थी। इसी वजह से काफी लोग इसे द क्राइंग माउंटेन भी कहने लगे। और इतना ही नहीं, कई लोगों ने तो रात में इस पहाड़ पर अजीबोगरीब रोशनी भी देखी। सोचिए, कोई भी ऐसा नजारा देखेगा तो डरेगा, लेकिन जब जियोलॉजिस्ट्स ने यहाँ रिसर्च की तो सच पूरी तरह से अलग निकला। दिन में टेक्सास की तेज धूप इस विशाल पहाड़ को गर्म कर देती है और जैसे ही रात होती है तो तापमान तेजी से गिरता है। होता क्या है कि चट्टान की बाहरी परत जल्दी ठंडी होकर सिकुड़ती है, लेकिन अंदर का हिस्सा अभी भी गर्म रहता है। तो स्ट्रेचिंग और प्रेशर की वजह से ये चट्टान की परतें हल्का सा टूटती हैं। क्योंकि ये चट्टान सैकड़ों एकड़ में फैली हुई है, तो इस हल्की सी मूवमेंट से भी आवाजें लाउड स्पीकर की तरह आती हैं। और जो रोशनी दिखाई देती है वो असल में बारिश या नमी के बाद चट्टान पर जमी पानी की पतली परत होती है, जो चांद की रोशनी से रिफ्लेक्ट होती है। 1970 के दशक में इस मिस्ट्री को पूरी तरह से एक्सप्लेन किया गया था।